नमस्कार दोस्तों, डिशल पर यूट्यूब चैनल में आपका स्वागत है। दोस्तों, एक जो इश्यू जो आपके एलईडी टीवी में शायद आपको फेस करना पड़ रहा है, वो इश्यू ज़्यादातर टीवी में जो उसका आवाज़ है वो चला जाता है। तो ये सॉल्यूशन कैसे लाए? तो मैंने बहुत सी वीडियो अपने चैनल पे ऑलरेडी डाल रखी है। उसमें आपका जो टीवी है उसका कोई सॉफ्टवेयर का ग्लिच हो सकता है, या फिर आप जैसे ही सॉफ्टवेयर को अपडेट करोगे तो उसमें आपका वो ग्लिच है वो चला भी जाता है। कभी कभार क्या होता है कि आप ऑनलाइन सॉफ्टवेयर की बजाय आप यूएसबी में डाल के, वेबसाइट से जो डाल के फिर वो यूएसबी से आप अपडेट करते हो तो आपका वो प्रॉब्लम का सॉल्यूशन हो जाता है। लेकिन मैंने सभी जो प्रोसेस है वो करके देखी, लेकिन मेरा जो प्रॉब्लम था उसका सॉल्यूशन नहीं हुआ। बाद में मैंने क्या किया, जो मैंने एक नया बॉक्स, जो पुराना वाला है वो बॉक्स मैंने बदल दिया। ये आप देख सकते हैं पुराना वाला बॉक्स है। तो नया बॉक्स लाने के बाद मैंने ट्राई किया तो उसमें भी सेम दिक्कत हो रही थी। जो वो इसकी प्रॉब्लम है, तो खाली टीवी में पिक्चर दिखा रहा था लेकिन आवाज़ नहीं आ रही थी उसमें। तो मैंने फिर बाद में क्या किया, सभी केबल निकाल दिए टीवी में से, और जो उसका HDMI केबल है मैंने वो बदल के देखा तो तुरंत मेरा जो प्रॉब्लम है उसका सॉल्यूशन हो गया। तो क्या होता है कभी कभार कि जो लाइट है उसमें कभी मान लो कि बारिश के मौसम में अगर उसमें प्रॉब्लम हो जाता है तो जो आपका HDMI केबल है तो थोड़ा सा ख़राब हो जाता है, तो उसकी वजह से वो आपका जो प्रॉब्लम है वो हो रहा है। तो दोस्तों, मैं सजेस्ट करूँगा कि आप नया केबल लाएं और उसको ट्राई करें, तो आपका जो आवाज़ का दिक्कत है वो तुरंत सॉल्व हो जाएगा।